नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश, आपका स्वागत है दीक्षा सेंटर यूट्यूब चैनल पर। देखो, एसएससी की तरफ से आज एक नोटिस आया जिसमें एसएससी ने अपलोड कर दिया फाइनल मार्क्स ऑफ CHSL 2016 का जो है। तो इसमें देखो ये फाइनल जो रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ था वो 16 तारीख को हुआ था और एसएससी अभी 26,658 कैंडिडेट्स जो टाइपिंग टेस्ट में और स्किल टेस्ट में अपेयर हुए थे तो उनका मार्क्स अपलोड हो चुका है। आप वहाँ पे जाके ज़रूर मुझे वो देख सकते हैं। आपका टाइपिंग एरर भी वो भी शायद हो सकता है, तो डेफिनेटली मुझे आप कमेंट करके बताइएगा जे आपका एरर अगर वहाँ पे दिखा रहा है तो आपका कितना एरर था, सो दैट मैं आपको थोड़ा गाइड कर दूँ टाइपिंग कैसे करना है। तो मेरा 3 वीडियो भी अपलोडेड है पूरा आपको अभी से। देखो, टाइपिंग अगर किसी कारणवश आप टाइप में नहीं क्लियर कर पाए तो आप एक जान लो, टाइप आपको रेगुलर बेसिस में करना है। आपको डेली 15 से आधा घंटा, आई विल सजेस्ट हाफ एन आवर आपको टाइप में देना है, सो दैट आपका टाइप नेक्स्ट बार जब CHSL 2018 में आएगा उसमें डेफिनेटली आप क्रैक कर सको। तो उसी बेसिस में आपको टारगेट बेसिस में करना है। डेली हाफ एन आवर आप करोगे और मेरा 3 वीडियो देख लो, उसी में प्रैक्टिस करोगे तो आपका डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और आप अपना मार्क्स जो है देख सकते हो 21 मार्च से 20 अप्रैल तक लिंक दिया हुआ है यहाँ पे। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देना या रोल नंबर और अपना रजिस्टर्ड पासवर्ड देके तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना आपका कुछ अगर वहाँ पे एरर कितने एरर में नहीं हुआ है तो ज़रूर मुझे लिख के बताना गाइस। तो चलो फिर मिलते हैं नया वीडियो के साथ। टिल देन गुड बाय।